मेरे सम्मानित साथियों, मैं एएस नोमानी बुंदेलखंड इंसाफ सेना का राष्ट्रीय अध्यक्ष हूँ। आज मैं आपके सामने कुछ बातें रखना चाहता हूँ, जिस तरीके से कि हमारे देश में बहुत सारे ऐसे महापुरुष हुए हैं जिन्होंने इस देश को, इस हिंदुस्तान को बुलंदी तक पहुँचाने के लिए एक बड़ा योगदान उन्होंने अंजाम दिया है और इस देश के नाम को रोशन करने का कार्य किया है, जिसमें आज इस देश के कुछ राजनीतिक लोग उनके नाम पे जिस तरीके से राजनीतिक रोटियां सेक रहे हैं, जिस तरीके से उनके नाम पे, उनकी जयंतियों पे लाखों नहीं बल्कि करोड़ों रुपए खर्च किया जा रहा है। मैं उन राजनीतिक लोगों से ये कहना चाहता हूं कि इस देश में और इस शहर में, इस प्रदेश में बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो पढ़ने में तेज तो है, जो पढ़ने में होशियार तो है, जो पढ़ने में काबिल तो है, लेकिन उसके पास इतने पैसे नहीं है, उनके माता पिता के पास इतने पैसे नहीं है कि अपने बच्चों को एक अच्छी शिक्षा दे सके, एक अच्छी तालीम दे सके, एक अच्छी एजुकेशन दे सके। मैं उन राजनीतिक लोगों से कहना चाहता हूं कि जो लोग महापुरुषों के जयंती पे लाखों नहीं बल्कि करोड़ों रुपए खर्च करते हैं, मैं उन लोगों से कहना चाहता हूं कि आप देखें कि आपके शहर में, आपके प्रदेश में, आपके जनपद में और आपके देश में कौन सा ऐसा बच्चा है जो पढ़ने में तो बहुत तेज है, बहुत होशियार है, लेकिन उसके पास पैसे नहीं है। अगर आप उन बच्चों से प्यार करना चाहते हैं या इसलिए कि वही बच्चे हमारे देश के भविष्य है, अगर उन बच्चों को आप आगे बढ़ाएंगे, उन बच्चों को एक अच्छी एजुकेशन देंगे, तो यही बच्चे कल को महात्मा गांधी बनेंगे, यही बच्चे कल को सरदार वल्लभ भाई पटेल बनेंगे, यही बच्चे कल को एजेपी अब्दुल कलाम बनेंगे, यही बच्चे कल को अटल बिहारी वाजपेयी बनेंगे और कल को यही बच्चे हमारे देश को बुलंदी तक पहुंचाएंगे। इसलिए मैं इस देश के कुछ राजनीतिक लोगों से कहना चाहता हूं जो अपने राजनीतिक करियर को बढ़ाना चाहते हैं, चमकाना चाहते हैं महापुरुषों के नाम पे, मैं उन लोगों से कहना चाहता हूं आप उनकी जयंती तो मनाइए, लेकिन उन पैसा ज़्यादा मत खर्च कीजिए। उसी पैसे से इस शहर के, इस जनपद के, इस प्रदेश के और इस देश के बच्चों को बुलंदी तक पहुंचाने का कार्य कीजिए, ताकि वही बच्चे कल को इस देश को बुलंदी तक पहुंचाने का कार्य करें। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो आप इस वीडियो को शेयर कीजिए और इस तमाम राजनीतिक लोगों को हमारी इस वीडियो को पहुँचाने का कार्य कीजिए, ताकि उनकी आँखें खुले और महापुरुषों की जयंती में ज़्यादा पैसा ना खर्च करके उन गरीब बच्चों को आगे बढ़ाने के लिए कोशिश करें। एक अच्छा कदम उठाए तो जनहित में और देश हित में बहुत ही बेहतर होगा।